unboxing Puma CTDP sneakers. $4299 MRP है। मैंने इनको फ्लिपकार्ट से ऑर्डर किया है 55% ऑफ के साथ। नाइसली पैक्ड, ordered from FLIPKART. रेड कलर शूज, 30 डेज एक्सचेंज है, 30 दिन की वारंटी है, फ्लिपकार्ट ने दी है। वाओ, जैसा कलर शो किया था एकदम वैसा कलर है। पूमा बास्केट, इतनी अच्छी सोल, तो ये मेरे को मिले हैं 1934 के, 2000 की रेंज में। मैंने आज तक जो भी देखा है उसमें मेरे को ये बेस्ट शू लगा है। ये है सेकंड पेयर ऑफ शू। वही पूमा बास्केट, बहुत अच्छे कलर के साथ, रेड एंड वाइट जैसे मेरे को चाहिए थे। और एक बात बताना चाहूँ, पूमा में हमेशा हमें एक नंबर ज़्यादा ऑर्डर करना चाहिए। जैसे मेरे को UK 9 आता है तो मैंने ऑर्डर किया है UK 10, क्योंकि पिछली बार मैंने UK 9 ऑर्डर कर दिया था तो फिर उसमें हुआ यूँ था कि मेरे को वो शूज़ आए नहीं, और फिर उसका अंगूठा निकल गया था और केवल 7 महीने वो चला था। सीरियल नंबर दे रखा होगा इन्होंने, सीरियल नंबर ये रहा, पूमा बास्केट CTDP हाई रिस्क रेड ओवर पूमा ब्लैक, मैन्युफैक्चर्ड इन हिमाचल प्रदेश, इंडिया। नाइस बॉक्स, गुड शो। 55% ऑफ।